हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। स्वागत है आप सबका फार्मा मेडिसिन पर। आज हम बात करने वाले हैं कफ सिरप के बारे में। डॉक्टर रेड्डी कंपनी की यह सिरप आती है। इसका नाम है रिलेंट, जो कि 60 ml की पैकिंग में आती है। इसका रिव्यू करेंगे हम कि इसे किस प्रकार यूज़ किया जाता है, क्या डोज है, क्या साइड इफ़ेक्ट हैं, किस उम्र तक के व्यक्ति को इसे देना चाहिए। तो हम बात कर लेते हैं खांसी के बारे में, कफ के बारे में। खांसी क्या है? खांसी कोई बीमारी नहीं है, ये एक सिम्टम्स है जो कि हमारी श्वास नली में कुछ कण आते हैं या बलगम आता है, उनके द्वारा एक उत्पन्न होती है। यह खांसी कोई बीमारी नहीं है। खांसी एक रक्षात्मक शारीरिक प्रतिक्रिया है जो श्वास नली में उपस्थित अपने ग्राही अंगों को उत्तेजित होने से आती है। खांसी के फलस्वरूप श्वसन मार्ग में क्या होता है, जो कण होते हैं वे खांसी के द्वारा बाहर निकाल दिए जाते हैं। सूखी खांसी जो हानिकारक पदार्थों को या तो बहुत कम मात्रा में बाहर निकालती है, मगर जो बलगम वाली खांसी होती है वह कुछ हानिकारक जो पदार्थ रहते हैं उन्हें बलगम के द्वारा बाहर निकाल दिया जाता है। बात कर लेते हैं इस सिरप में क्या होता है। सेट्रिजिन हाइड्रोक्लोराइड इसके अंदर रहता है, और 5 ml की पैकिंग में इसमें 5 mg रहता है। एंड सेकेंड इसमें रहता है एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड, जो कि इसका इंग्रेडिएंट रहता है 60 mg पर 5 ml। जो कि आपको सर्दी हो रही हो, खांसी आ रही हो, बलगम वाली खांसी आ रही हो, या आपको सांस लेने में दिक्कत हो रही हो, या आपकी छाती में से घर घर की आवाज़ आ रही हो। किसी के व्यक्ति को क्या होता है, सुबह सुबह खांसी बहुत चलती है ठंडई के कारण, जो ठंडक रहती है उसके कारण खांसी बहुत ज़्यादा चलती है। उस व्यक्ति के लिए ये सिरप बहुत बढ़िया रिजल्ट देती है, मगर आपको डॉक्टर की सलाह अनुसार ये इस सिरप को लेना है। बात करते हैं इसकी डोज की, क्या डोज रहती है। तो आप इसे 10 ml सुबह और 10 ml रात को खाना खाने के बाद आप ले सकते हैं। छोटे बच्चों में बात करते हैं 5 साल से 15 साल तक के लोगों के लिए आप इसे 5 ml खाना खाने के बाद सुबह और शाम दे सकते हैं, परंतु आपको डॉक्टर की सलाह अनुसार इस सिरप को लेना है। ये वीडियो नॉर्मली जो स्टूडेंट मेडिकल से रिलेटेड पढ़ाई करते हैं उनके लिए बनाया गया है। आपको कोई भी परेशानी हो तो आप डॉक्टर को दिखाइए, डॉक्टर से प्रिस्क्राइब करिए और मेडिकल से यूज़ करके आप इसे ले सकते हैं। इसकी MRP की बात करते हैं। इसकी MRP रहती है 75 रुपीज़ इसकी MRP है, और यह किसी भी मेडिकल स्टोर पे आपको आराम से मिल सकती है, रिलेंट प्लस नाम से। तो आज के लिए इतना ही। यदि आपको वीडियो पसंद आया है तो आप वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि आप तक वीडियो का नोटिफिकेशन ऐसे ही पहुंचते रहें और आपको जानकारी मिल सके। धन्यवाद।